हेलो दोस्तों, कैसे हो? आपका स्वागत है त्रिपान स्टडी सेंटर में। आज जो हम करने जा रहे हैं पॉलिटिकल साइंस का बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर, जो कई क्लास के बच्चों के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। चलिए देखते हैं हमारा आज का जो है महत्वपूर्ण टॉपिक क्या है। इलेक्टोरल सिस्टम इन इंडिया। देयर इज अ फर्स्ट पॉइंट अराइव हियर, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया। देयर इज अ मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक हियर, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया। देयर इज ऑल क्लास स्टूडेंट, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया एज 11th ऑल्सो द सीबीएसई बोर्ड। The artists of the Indian Constitution attach special significance to be independent electoral machinery for the conduct of election. The Constitution of India provides for an election commission of India, which is responsible for the superintendence of direction and control of all the election. It is responsible for the conducting election to the both the House of the Parliament and the state legislatures, and for the official of President and Vice President also. And besides, it is the also responsible for the preparation of the revisions and the updation and maintenance of the list of the voters. It is the delimits of constituency for the election to be Parliament and state legislature, of fix the elections program and the schedule election the debature. It will perform many other functions related to the elections. Then next point here, a composition. The election commission consists of the chief election commissioner and such other election commissioner as may be decided by the president for the time to time. Even since the first chief election commission was the appointment in 1950, there was no other election commissioner till 1989. The chief election commissioner was the assistant by the large number of officially. The election commission became a multi-member body on 16 October 1989 when the president appointed two or more election commissioner. The senior of the two election commissioner is appointed by the chief election commissioner, and the next year, tenure and removal of election commissioner. That is the most important here. A chief election commissioner and the other election commissioner are appointed for a term of 6 years. There is a long term, 6 years is the most important here. Till the age of 65 is which clever and it is earlier. It is important the chief election commissioner and other election commissioner should be free from all political interference. Therefore, even if you are appointed by the president, they cannot be removed by him, and no change can be brought in the condition of service and the tenure of the office. After their appointment, the chief election commission cannot be removed from the office and except on the ground and in the manner of which the Supreme Court judge can be removed. However, since the other election commissioner and the regional election commissioner work under the chief commissioner, and they may be removed by the president on the recommendation. There is the most important here. The president are removed by the recommendation for important here. आज जो हम करने जा रहे हैं अत्यंत महत्वपूर्ण टॉपिक, जो भारत का निर्वाचन आयोग। देखिए, इलेक्शन कमीशन जो है 11वीं क्लास के बच्चों के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है, जो सीबीएसई में पढ़ते हैं, प्लस एनआईएस बोर्ड वाले बच्चों के लिए भी इंपॉर्टेंट है और बिहार बोर्ड वाले बच्चों के लिए भी इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि भारत का निर्वाचन आयोग अत्यंत महत्वपूर्ण यहाँ पर माना जाता है, ठीक है। और इसके बारे में जानना भी आपके लिए काफ़ी रोचक रहेगा, तो इसको समझना आपने बहुत ध्यान से है कि आखिर इलेक्शन जो निर्वाचन आयोग होता है, यानी इलेक्शन कमीशन होता है, उसका क्या वर्क फंक्शन होती है। कहते हैं भारतीय संविधान निर्माताओं ने चुनाव करवाने के लिए एक जो स्वतंत्र चुनावी मशीनरी का विशेष महत्व दिया था। देखिए, चुनाव आयोग अगर किसी जो है पॉलिटिकल पार्टी के अधीन रहेगा तो ये जो है निष्पक्ष चुनाव करवाने में सफलता नहीं प्राप्त होगी। इसलिए संविधान निर्माताओं ने इस बात पर बहुत ही जोर दिया कि हमें जो है चुनाव करवाने की प्रक्रिया कुछ इस प्रकार से होनी चाहिए जिसमें जो है पार्टियों का कोई भी नियंत्रण न हो, तो इसलिए जो है इसको स्वतंत्र बनाया गया। कहते भारत संविधान में एक निर्वाचन आयोग का प्रावधान है जो सभी चुनावों के निरीक्षण, निर्देश और नियंत्रण के लिए उत्तरदायी होता है। यह संसद के दोनों सदन, विधानसभाओं और राष्ट्रपति एवं उपराष्ट्रपति के पदों के चुनाव के लिए भी उत्तरदायी होता है। इसके अतिरिक्त यह मतदान सूची बनाने, उन्हें संशोधित करने तथा मतदान सूची
सूचियों के रखरखाव के लिए भी उत्तरदायी होता है। यह संसद और राज्य विधानसभाओं के चुनावों के लिए चुनावी क्षेत्र जो है परिसीमित करता है, चुनावी जो है कार्यक्रम निश्चित भी करता है और चुनावी जो है विवाद सुलझाता भी है। यह चुनाव से संबंधित अनेक कार्य भी करता है। देखिए, भारत में निर्वाचन जो आयोग है उसका बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान है और कहते हैं निष्पक्ष चुनाव कराने के लिए ये सदैव अग्रसर होता है। कहते हैं अगर वहाँ पर म्युनिसिपैलिटी कॉरपोरेशन का इलेक्शन क्यों ना हो या सरपंच का इलेक्शन क्यों ना हो, हर इलेक्शन में जो होती है निर्वाचन आयोग अपना महत्वपूर्ण योगदान देता है और निष्पक्ष दिया जाता है। आपने राजनीतिक में भी सुना होगा कि चुनाव आयोग इसके खरीद लिया है, इलेक्शन जो है इसके वोटिंग में जा रहा है, तो ऐसा कुछ भी नहीं प्रावधान। ये आपको सिर्फ नेता लोग मूर्ख बनाने के लिए जो है ऐसे ऐसे भाषण देते रहते हैं और टीवी पे ऐसे ऐसे प्रचार करते रहते हैं कि चुनाव आयोग को तो है बीजेपी ने खरीद लिया, कांग्रेस ने खरीद लिया, आम आदमी पार्टी ने खरीद लिया। ऐसा कुछ भी नहीं है। चुनाव आयोग सदैव स्वतंत्र रहता है और ये निष्पक्ष चुनाव करवाता है। ठीक है, कोई पार्टी अगर हार रही होती है तो उसका ठिकरा जो होता है किसी न किसी पार्टी पर तो फोड़ना ही होता है। तो ये कहते हैं कि ईवीएम मशीन खराब है, उस पर दबाओ तो उसी को वोट जाता है। तो ये सारे न्यूज़ जो होते हैं एक तरह से देखा जाए तो फेक न्यूज़ होता है और ये सिर्फ आप लोगों को मूर्ख बनाने के लिए इनका सबसे बड़ा अच्छा एजेंडा बना लेते हैं। तो ये सारे चुनाव आयोग यही बात समझाने की कोशिश करता है कि चुनाव आयोग सदैव स्वतंत्र रहता है और ये किसी भी पार्टी के अधीन नहीं होता है और इसको कोई पार्टी हटा भी नहीं सकता क्योंकि इसकी जो कार्यकाल है एक मंत्री से भी अधिक होता है, यानी 6 साल के लिए इसकी कार्य व्यवस्था रहती है। ठीक है, कहते हैं महाभियोग लगा के ही इसको हटाया जा सकता है जो कि बहुत बड़ी प्रावधान है। महाभियोग लाना इतना आसान नहीं होता है दोस्तों, इसलिए आप सदैव याद रखना कि चुनाव जो होती है निष्पक्ष होती है और ये स्वतंत्र होना हमारे देश जो कहते हैं लोकतांत्रिक देश है इसके लिए अत्यंत महत्वपूर्ण रहता है। यदि बात यहाँ पर करें संगठन की, देखिए निर्वाचन आयोग में मुख्य चुनाव आयुक्त समय समय पर राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत चुनाव आयुक्त होते हैं। कहते हैं 1950 में प्रथम जो है मुख्य चुनाव आयुक्त नियुक्त किए जाने के बाद से कहते हैं 1989 तक कोई अन्य चुनाव आयुक्त नहीं था। यानी ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, देखिए कितना लंबा सफर के बाद है जो है कहते कोई भी चुनाव आयुक्त नहीं था। मुख्य चुनाव आयुक्त की सहायता के लिए काफ़ी संख्या में अधिकारी होते हैं, जैसे निर्वाचन आयोग के 16 अक्टूबर 1989 के जो है बहु सदस्य बना दिया गया, यानी 16 अक्टूबर को जो है काफ़ी हेल्प करने के लिए बहुत ही पार्टी जो है बहुत सदस्य बना दिया गया। जब राष्ट्रपति ने 2 और चुनाव आयुक्त नियुक्त किए, चुनाव आयुक्तों में वरिष्ठ और मुख्य चुनाव आयुक्त नियुक्त किए जाने का प्रावधान भी लागू किया गया। उसके पश्चात हमारे समक्ष आता है कार्यकाल और हटाया जाना। देखिए चुनाव आयोग के कार्यकाल क्या होते हैं और इसको हटाने का क्या प्रोविजन है, ये जानना भी आपको लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। मुख्य चुनाव आयुक्त और अन्य चुनाव आयुक्तों को 6 वर्ष की कार्य अवधि अथवा 65 वर्ष की आयु तक प्रावधान है रखने की, जो पहले हो के लिए नियुक्त किया जाता था। यह आवश्यक है कि जो है मुख्य चुनाव आयुक्त तथा अन्य चुनाव आयुक्त अभी सभी प्रकार के राजनीतिक जो है शेप से मुक्त होने चाहिए। देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रावधान किया गया है कि जो चुनाव आयुक्त होते हैं उनको राजनीतिक हस्तक्षेप से सदैव मुक्त रखा जाता है क्योंकि उनको जो है निष्पक्ष चुनाव करवाना होता है। अगर वो कहते राजनीतिक लोगों के अंडर काम करेंगे तो वो कब सभी हमेशा दबदबा में रहेंगे, इसलिए ये प्रावधान किया गया है कि चुनाव आयोग सभी प्रकार के राजनीतिक हस्तक्षेप से मुक्त होते हैं। इसलिए भले ही वो राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किए जाते हो परंतु फिर भी वह उन्हें हटा नहीं सकता है और उनकी नियुक्ति के बाद उनकी सेवा शर्तें और उनकी कार्य अवधि में परिवर्तन भी नहीं किया जा सकता। देखिए कभी आपने देखा ही होगा कि कोई पुलिस अफसर अच्छा काम कर रहा होता तो मंत्री लोग क्या करते हैं, उसको तबादला कर देते हैं, लेकिन यहाँ पर चुनाव आयोग के लिए ऐसा कोई भी प्रावधान नहीं किया गया है। उसको कहते हैं कि उनको नियुक्ति के बाद उनको सेवा शर्तों के उनकी कार्यविधि में परिवर्तन नहीं किया जा सकता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रावधान किया गया है। मुख्य चुनाव आयुक्त को अपने पद से हटाने के लिए उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाने के लिए अपनाई जाने वाले प्रक्रिया को अपनाया बिना नहीं हटाया जा सकता, परंतु अन्य चुनाव आयुक्त और क्षेत्रीय चुनाव आयुक्त मुख्य चुनाव आयुक्त के नीचे काम करते हैं, उन्हें राष्ट्रपति द्वारा मुख्य चुनाव आयुक्त की सिफारिश पर ही हटाया जा सकता है। यानी देखा जाए तो राष्ट्रपति द्वारा जो है मुख्य चुनाव आयुक्त की सिफारिश पे भी हटाने का प्रावधान है, लेकिन कहते हैं जो उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाने का प्रावधान है वही प्रावधान जो है यहाँ पर चुनाव आयोग को जो है मुख्य न्यायाधीश है उसको हटाने की प्रावधान किया गया है। द नेक्स्ट टॉपिक इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट अराइव हियर, आवर पावर्स आर फंक्शन ऑफ द इलेक्शन कमीशन। व्हाट इज द पावर एंड फंक्शन ऑफ द इलेक्शन कमीशन हियर? द प्राइमरी फंक्शन ऑफ द इलेक्शन कमीशन इज टू कंडक्ट अ फ्री एंड फेयर इलेक्शन इन इंडिया।
फॉर द पर्पज द इलेक्शन कमीशन हैज अ फॉलोइंग फंक्शन हियर द फर्स्ट हियर इज अ डिलिमिनेशन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूंसी हियर डिलिमिनेशन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूंसी हियर द फैसिलिटी ऑफ प्रोसेस ऑफ इलेक्शन एंड कंट्री हैज टू बी डिवाइडेड इंटू सर्वल कॉन्स्टिट्यूंसी The constituency here, it is a territory area from where is a candidate contest election. The task of the delimiting of constituency are generally performed by the delimitation commission or constituent of five serving of the entire judge of the Supreme Court and the chief election commissioner who is it is the ex office for member. All the secretaries assistant at all level of national, state, district. Is provided to be a declaration of commission by election commissions and the delimitation of commission is constituted by their government from time to time. The next year, preparation of the electoral rolls. The each constituency has a comprehensive list of the voters is known as the electoral rolls or the voter list. There is a call to the electoral roll, yeah, voter list. The commission prepared to electoral rolls of parliament as well as a legislative assembly election. The electoral rolls of every constituency are contained to the name of all the person who have a right to vote in that constituency. Their electoral rolls is also revised from time to time and generally before every is a general election by election and the midterms election in the constituency. There is a one important here, a table. The table here arrive a general election. A election to the consist a new Lok Sabha or assembly is the called general election. By election mean if at any time there is a midterm vacancy due to the death of resignation of a member, neither in Lok Sabha or legislative assembly, only one seat fall vacant. The election for that seat is known as the by election. And here midterm election here. So what do you mean to the midterm election here? If the Lok Sabha or state assembly is dissolved, therefore the composition of the 5 year and the election is held to the constituencies or new Lok Sabha, new state assembly, etc. is called to the midterm election. The revision is carried out from the house to be house by their enumerators and appointed by election commission and all the eligible voters are registered. A person can be registered as a voter if UCC is a fulfill the following condition. And the first condition here, he she is a citizen of India and he she is a 80 years of age and he she is a resident of constituency. The next function here, recognition of the political party. One of the important function of the election commission here is to recognize the political party as all Indian. It means national or state region is a political party. If in a general election a particular party get a 4% of the total valid vote, the vote in any 4 state, it is recognized as on all the Indian national party. If a party get a 4% of the total valid vote in a state, it is recognized as a state or recognized party. You will be read in a details about the your political party in the following lesson 19. The Indian National Congress, the Bharatiya Janata Party, the Communist Party of India, the Communist Party of India is America's and the Bahujan Samaj Party and the Nationalist Congress Party are at the present of 2006 major recognized national party here. There is the most important national party is arrived here. The next point here is allotment of the symbol. There is the most important function for the election commission here. A political party have a symbol which are allotted by the election commission. For example, hand is the symbol of the Indian National Congress. Lotus is the symbol of the Bharatiya Janata Party. And the elephant is a symbol of Bahujan Samaj Party. And these symbols are significant for the following reason. The first reason here, they are the help for the literate of voters who cannot be read the name of the candidate. And second here, the help is a differentiate between the two candidates having the same name. हमारा जो यहाँ पर अत्यंत महत्वपूर्ण टॉपिक आया है चुनाव आयोग की शक्ति और कार्य. कहते हैं शक्ति और जो कार्य हैं कई क्लास के बच्चों के लिए इम्पोर्टेंट है, इसलिए आपको बहुत ध्यान से इसको नोट डाउन भी करना है और समझना भी है. कहते हैं चुनाव आयोग का प्राथमिक कार्य भारत में स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव करवाने का है, जो कि प्रावधान भी किया गया है.
इस हेतु निर्वाचन आयोग के जो है कुछ कार्य यहाँ पर हमारे समक्ष आया है। चलिए देखते हैं कार्य क्या है। देखिए प्रथम कार्य तो यही होता है कि चुनाव क्षेत्रों का परिसीमन करना, यानी चुनाव प्रक्रिया का जो है सुविधाजनक बनाने के लिए देश के अनेक चुनावी क्षेत्र में बांटना होता है। और कहते हैं अगर चुनाव क्षेत्र की बात किया जाए तो इसका मतलब यही होता है कि एक ऐसा क्षेत्र जहाँ प्रत्याशी चुनाव लड़ता है, यानी कोई भी कैंडिडेट जो होता है चुनाव लड़ता है। चुनाव क्षेत्रों के परिसीमन का काम आम तौर पर परिसीमन आयोग करता है, जिसमें जो है उच्चतम न्यायालय के 5 जो है सेवानिवृत्त अथवा सेवारत न्यायाधीश होते हैं। सेवानिवृत्त का मतलब होता है जो कार्य नहीं कर रहे होते हैं, और सेवारत का मतलब होता है जो सेवा में लगे हुए हैं, यानी न्यायाधीश होते हैं जो सेवा भी कर रहे होते हैं, ड्यूटी पे होते हैं। तथा मुख्य चुनाव आयुक्त इसका जो है पदेन सदस्य होता है। परिसीमन आयोग को सभी प्रकार की सचिवालय सहायता यानी निर्वाचन आयोग द्वारा प्रदान की जाती है, और परिसीमन आयोग का समय समय पर सरकार द्वारा गठित भी किया जाता है, जो कि बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट है चुनाव क्षेत्र के परिसीमन करना। उसके पश्चात हमारे समक्ष आता है अगला पॉइंट, मतदाता सूची तैयार करना। देखिए प्रत्येक क्षेत्र की एक विस्तृत मतदाता सूची होती है, और इसे हम मतदाता सूची भी कहा जाता है। कहते हैं मतदाता सूची से आप भली भांति परिचित भी हो गए। अगर आप देखोगे कि जब भी इलेक्शन का समय होता है तो आपके घर के आसपास आपको कुछ व्यक्ति दिखेंगे जिनके हाथ में वोटर लिस्ट कार्ड होता है। वो व्यक्ति जो होते हैं आपसे आपके परिवार के नाम पूछते हैं कि यह बंदा यहाँ रहता है कि नहीं रहता है, उसी पे वो टिक लगाते हैं। यानी वो मतदाता सूची होती है जहाँ पर आपकी सारी बातें जो है इन्फॉर्मेशन होती है। कहते हैं निर्वाचन आयोग संसद तथा विधानसभा चुनाव के लिए मतदाता सूची तैयार करते हैं, और प्रत्येक चुनाव क्षेत्र की मतदाता सूची में उन सभी व्यक्तियों के नाम दर्ज होते हैं जो उस चुनाव में मतदान करने का अधिकार रखते हैं। मतदाता सूची का समय समय पर प्रायः साधारण चुनाव, उपचुनाव और मध्यवर्ती चुनावों में पूर्व संशोधित भी किया जाता है, जिसके मैंने अभी बताया है कि समय समय पर जो है पूरी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट की जाती है कि ये व्यक्ति यहाँ पर अभी रह भी रहा है कि नहीं रह रहा है। ठीक है, तो ये सारी व्यवस्था जो है चुनाव मतदाता सूची तैयार करना सब इलेक्शन कमीशन के अंतर्गत ही आता है। अगर हम आगे देखें तो आपको एक टेबल दिखेगा, उसमें बहुत इंपॉर्टेंट बात बताई गई है। तो इस टेबल के अंतर्गत अगर आप देखोगे तो सबसे पहले हमारा है आम चुनाव। देखिए आम चुनाव होते ही है नई लोकसभा तथा विधानसभा गठित करने के लिए होने वाले चुनाव को हम आम चुनाव कहते हैं, यानी ये लोकसभा और विधानसभा गठित करने के लिए चुनाव करवाई जाती है। दूसरा जो होता है उपचुनाव, इसका अर्थ यही होता है कि यदि किसी समय लोकसभा अथवा विधानसभा कार्यकाल के बीच किसी सदस्य की मृत्यु अथवा त्यागपत्र देने स्थान रिक्त हो जाता है तो उस स्थान सीट के लिए होने वाले चुनाव को हम उपचुनाव के नाम से जानते हैं। यानी ये दो ही कंडीशन में जो होता है उपचुनाव करवाई जाती है, या तो व्यक्ति त्यागपत्र दे देता हो या मृत्यु हो गया हो। आपने देखा ही होगा जब आम आदमी पार्टी पहली बार जीत हासिल किया था तो 39 दिन के जो है समय अंतराल में जो है त्यागपत्र दे दिया था, तो इसमें जो है कुछ दिनों के बाद दोबारा से वहाँ पर इलेक्शन करवाया गया, तो ये भी एक एग्जाम्पल के रूप में आप देख सकती हो। उसके पश्चात है मध्यवर्ती चुनाव। कहते यदि लोकसभा तथा अथवा राज्य विधानसभा के 5 वर्ष की कार्य अवधि से पूर्व भी भंग कर दिया जाता है और नई लोकसभा अथवा विधानसभा गठित करने के लिए होने वाले चुनाव को हम मध्यवर्ती चुनाव कहते हैं, यानी मध्य ही, यानी समय काल खत्म होने से पहले चुनाव करवाने जाने के प्रावधान को हम मध्यवर्ती चुनाव कहते हैं। यानी कोई चुनाव तब होता है अगर मान लीजिए कोई इमरजेंसी लगा दिया जाता है या सरकार को भंग कर दी जाती है, तो इस अवस्था में जो है मध्यवर्ती चुनाव करवाने का प्रावधान किया गया है। क्योंकि इससे क्या होता है कि मध्यवर्ती चुनाव से वहाँ पर जो होता है जो भंग हो गया होता है लोकसभा राज्यसभा विधानसभा को फिर से गठित करने का ये प्रावधान बनाया गया है। देखा जाए तो यह चुनाव आयोग द्वारा नियुक्त जो है संघकों द्वारा घर घर जाकर संशोधित किया जाता है। आपने देखा भी होगा कि उस व्यक्ति के पास जो होता है वोटर लिस्ट होता है और समय समय पर सारी बातें और इन्फॉर्मेशन को जो है कलेक्ट करता है, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है, और सभी योग्य मतदाताओं का जो है पंजीकृत करना उसका दायित्व होता है। किसी व्यक्ति को मतदाता जो है रूप में पंजीकृत किया जा सकता है यदि वो कुछ बातों को जो है योग्यता रखता हो। देखिए कोई भी व्यक्ति जो मतदान सूची में हो सकता है वो भारत का नागरिक हो, ये सबसे पहली प्रावधान बनाई गई है। उसकी आयु 18 वर्ष का हो चुका हो, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट बात रखता है। वो उस चुनाव क्षेत्र का निवासी हो तभी जो है उसका वोटर लिस्ट में नाम आता है। तो ये 3 बातें जो है होना अत्यंत महत्वपूर्ण है कि आप जो है वो पंजीकृत के लिए तैयार हो। उसके पश्चात अगली पॉइंट आती है राजनीतिक दलों के मान्यता। देखिए ये भी चुनाव आयोग का जो है कार्य प्रणाली के अंतर्गत ही आता है कि राजनीतिक दलों को जो है मान्यता देना।
कहते निर्वाचन आयोग का जो है एक महत्वपूर्ण कार्य राजनीतिक दलों को अखिल भारतीय राष्ट्रीय अथवा राज्य यानी क्षेत्रीय राजनीतिक दल के रूप में मान्यता देना भी जो है चुनाव आयोग का कार्य ही होता है। यदि किसी जो है साधारण चुनाव में किसी दल विशेष को किन्हीं चार राज्यों कुल वैध मतों का 6% प्राप्त होता है तो उसे उल्लेखित भारतीय राष्ट्रीय दल के रूप में मान्यता मिल जाती है। यानी कम से कम जो है इसको जो है 6% प्राप्त करना जरूरी होता है, यानी चार राज्यों में कुल जो है वैध मतों के 6% प्राप्त करना जरूरी होता है, तब जाके उसको जो है भारतीय राष्ट्रीय दल के रूप में उसको मान्यता दे दी जाती है। यदि एक दल को एक राज्य में बड़े वैध मतों का जो है 4% मिलता है तो उसे प्रांतीय अथवा क्षेत्रीय दल के रूप में मान्यता दी जाती है। आप राजनीतिक दलों के बारे में विस्तार से जो है हम 19 चैप्टर में पढ़ेंगे, जो कि बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा। तो आप इसी तरह त्रिपाणी से उसको देखते रहें, जो अगला टॉपिक भी आपके लिए अत्यंत महत्वपूर्ण रहने वाला है, क्योंकि उसमें हम राजनीतिक दलों के विषय में जो है विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे। ठीक है, कहते हैं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस इसमें सबसे पहले आता है, उसके बाद भारतीय जनता पार्टी आती है। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी और भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी जो है मार्क्सवादी के रूप में देखा गया है। बहुजन समाज पार्टी और राष्ट्रवाद कांग्रेस पार्टी वर्तमान में प्रमुख राष्ट्रीय दल है। यानी ये सारे जो आपके समक्ष जो नाम मैंने बताया वो सब नेशनल लेवल पे जो है अपना दबदबा बना रखे हैं। आप भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बारे में तो पता ही होगा जो कांग्रेस पार्टी है, और भारतीय जनता पार्टी की जो है काफ़ी बोलबाला चल रहा है। तो ये सारे पार्टी भी है, प्लस जो आपके कम्युनिस्ट पार्टी हो गया या बहुजन समाज पार्टी हो गया, राष्ट्रवाद पार्टी हो गया, ये भी पार्टी है, और भी पार्टी है जो कि अपना काफ़ी इंपॉर्टेंट स्थान रखती है हमारे भारतीय जो है पॉलिटिशियन में। उसके पश्चात हमारे समक्ष आता है चुनाव चिन्ह आवंटित करना। ये भी कार्य जो होता है चुनाव आयोग के समक्ष जो आता है कि चुनाव चिन्ह आवंटित करना। राजनीतिक दलों के पास चुनाव आयोग द्वारा आवंटित चुनाव चिन्ह होते हैं। उदाहरण के लिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का चुनाव चिन्ह जो है हाथ है, ठीक है, भारतीय जनता पार्टी का जो है कमल है, और बहुजन समाज पार्टी का चुनाव चिन्ह जो है हाथी है। ये चुनाव चिन्ह कारणों से महत्वपूर्ण होते हैं। अब देखिए ये चिन्ह क्यों दिया जाता है, इसके कई कारण हैं, क्योंकि चिन्ह न होने से क्या क्या समस्या आएगी ये भी बहुत बड़ी बात आ जाती है। तो देखते हैं कि इसका चुनाव न होने के कारण और होने के कारण क्या इसका प्रभाव देखने को मिल सकता है। तो इसके दो ही जो है प्रभाव पड़ेगा। अगर मान लीजिए निरक्ष मतदाताओं को, ये जो साक्षर नहीं है, ठीक है, उन मतदाताओं के लिए महत्वपूर्ण एवं सहायक होता है जो उम्मीदवार के नाम भी नहीं पढ़ सकते हैं। आपको पता है कि भारत में लिटरेसी दर जो है यानी साक्षरता दर है वो बहुत ही बुरी अवस्था में है। यहाँ पर अगर लोग पढ़ भी लिख लेते हैं फिर भी उनको नाम तक पढ़ने नहीं आता है। इवन आपने देखा होगा कि वोटर कार्ड में बहुत से नाम गलतियाँ भी होती है। तो इसका मतलब मैं क्या समझ सकता हूँ, या तो वो अनपढ़ होते हैं जो बैठे पड़े रहते हैं। तो ये सारी बातें बड़ी इंपॉर्टेंट होती है कि भारत में इतने व्यक्ति जो है साक्षर नहीं होते हैं। ठीक है, जनता की बात क्या करोगे, यहाँ तो मैं कह रहा हूँ ना, बड़े बड़े मैंने देखा है ऑफिसों में भी नाम की इतनी गलतियाँ होती है, तो मुझे तो ये लगता है कि लोग पढ़े लिखे भी नहीं होते हैं। इवन कि अगर आप नाम लिख के भी दोगे फिर भी नाम पता नहीं कैसे गलत करके वो भेज देते हैं। तो ये बड़ी बहुत बड़ी जो है प्रॉब्लम है भारत के लिए, और बहुत ही बड़ा है आम जनताओं के लिए समस्याओं के रूप में। कहते हैं अगर भारत में देखा जाए तो बहुत से व्यक्ति जो है निरक्षर हैं, जिनको पढ़ने लिखने नहीं आता है, तो वो लोग कैसे पहचान लेंगे कि जिस पार्टी को वोट देना चाहते हैं वही पार्टी है। इसलिए चुनाव चिन्ह होना अत्यंत महत्वपूर्ण है, क्योंकि वो तो नाम पढ़ नहीं सकते लेकिन चुनाव का जो चित्र है, जो उनका सिंबल है, वो देख तो जरूर सकते हैं ना। इसलिए ये चीज़ें बहुत ज़रूरी होता है। या एक नाम वाले दो उम्मीदवारों के बीच अंतर करने में भी सहायक होता है। मान लीजिए कोई क्षेत्र में अगर एक ही नाम के दो बंदे हैं तो उसका पहचान कैसे होगा, तो उसका पहचान चुनाव चिन्ह से होगा, क्योंकि वो कांग्रेस का होगा या बीजेपी का होगा या बहुजन समाज पार्टी का होगा। अगर नाम एक ही है लेकिन सिंबल तो अलग अलग होगा ना कि किस दल से वो जो है वोट लड़ रहा है। तो ये सारी बातें जो होती है यहाँ पर चुनाव चिन्ह देना अत्यंत महत्वपूर्ण बन जाती है। इज अ ऑफिसर ऑन इलेक्शन ड्यूटी, देयर इज अ मोस्ट इंपॉर्टेंट द ऑफिसर ऑन द इलेक्शन ड्यूटी हेयर टू इंश्योर दैट इलेक्शन आर हेल्ड इन अ फ्री एंड फेयर मैनर। द इलेक्शन कमीशन इज अपॉइंट 1000 ऑफ पोलिंग इज अ पर्सनल ऑफ असिस्टेंट ऑफ इलेक्शन वर्क। दिस पर्सनल्स आर ड्रॉन टू द अमॉन्ग टू द मजिस्ट्रेट, पुलिस ऑफिसर, सिविल सर्वेंट, कलर, टाइपिस्ट, स्कूल टीचर एंड ड्राइवर, पीएन एक्सेट्रा। आउट ऑफ दिस देयर आर थ्री मेन ऑफिशियली हु इज प्ले इंपॉर्टेंट रोल इन देयर कंडक्ट ऑफ द फ्री एंड फेयर इलेक्शन। दे रिटर्निंग टू ऑफिसर प्रेसिडिंग्स ऑफ ऑफिसर एंड पोलिंग ऑफिसर। देयर इज अ मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट हेयर, द नेक्स्ट पॉइंट हेयर
इज अ रिटर्निंग ऑफिसर. व्हाट यू मीन टू रिटर्निंग ऑफिसर हियर? इन एवरी कंस्टिट्यूएंसी आर ऑफिसर इज अ डिजाइनेटेड एज अ रिटर्निंग ऑफिसर बाय द कमीशन एज अ कंस्टिट्यूएंट विद अ इंस्टॉल्ड स्टेट गवर्नमेंट. हाउएवर ऑन द ऑफिसर कैन बी अ नॉमिनेटेड एज रिटर्न ऑफिसर फॉर मोर देन वन कंस्टिट्यूएंसी. All the nomination paper are submitted to a returning officer, a paper and instructionist by him here, and if they are in order, accepted by him here. The election symbol are allotted by him here in accordance with their direction issued by the election commission, and he/she also accept the withdraw of the candidate and the announcement of the final list. He/she supervises all over the polling booth and votes are there. Counted under his hair supervisions and finally the result announced by him her. In fact, the returning officer is the overall in charge of the efficiency of fair conduct of election in the concerned by the is a constancy. The next point here are presidings of officer. What do you mean to presidings of officer here? Every constancy has a large number of polling booths. Each polling booth on a average caters to about 1,000 votes. Every such a booth is under the charge of the officer who is called to the presiding officer. He she is a supervise to entire process polling in the polling booth and ensure that every voter get an opportunity to the cast vote freely. After the polling is over and she is a seal all the wallet box and the deliver them to returning officer. And next year, the polling officer. What do you mean the polling officer here? Every presiding officer is assisted by 3 or 4 polling officer. They check the name of the voters in the elector roll, put the indelible link on the finger of the voter, and issue the ballot paper and ensure that voters are secretly cast by the each voter. In indelible link, this link cannot be removed easily. It's put on the first finger of the right hand of the voter, so that is a person does not become again to the cast vote for the second time, and this is done by the audit to the impressions. यहाँ पर दोस्तों हमारा इम्पोर्टेंट बात आया है कि चुनाव करवाने वाले अधिकारी के विषय में कि कौन कौन व्यक्ति जो है चुनाव करवाने के लिए जो है अग्रसर होते हैं और कौन कौन व्यक्ति को क्या क्या यहाँ पर काम सौंपा जाता है, तो ये जानना अत्यंत महत्वपूर्ण होगा. कहते हैं स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव सुनिश्चित कराने के लिए चुनाव आयोग चुनाव कार्य में सहायता करने के लिए हजारों जो है चुनाव इन अधिकारी नियुक्त किया जाता है. ठीक है, अब सोचिएगा कि चुनाव अधिकारी कैसे नियुक्त किए जाते हैं इतने समय में. कहते हैं कि अगर ये बात देखा जाए तो वो उसी क्षेत्र के कुछ व्यक्ति होते हैं जो काफ़ी सम्मानित पद पर कार्य कर रहे होते हैं, चाहे वो अधिकारी जो है मजिस्ट्रेट भी हो सकता है, पुलिस अफसर भी हो सकता है, लोक सेवाओं के टाइपिस्ट भी हो सकता है, स्कूल अध्यापक भी हो सकते हैं, ड्राइवर भी हो सकता है, चपरासी भी हो सकता है, इत्यादि से ये सारे कार्य लिया जाता है. इसमें से 3 प्रमुख अधिकारी हैं जो स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव करवाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं. वो होते हैं रिटर्निंग ऑफिसर हो सकते हैं, पीठासीन अधिकारी होते हैं, या चुनाव मतदान अधिकारी होते हैं. यानी 3 व्यक्ति जो होते हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, जिनमें बहुत बड़ा जो है भार होता है कि चुनाव को जो है निष्पक्ष करवाया जाए, ठीक है, और स्वतंत्र करवाने की जो है पूरी जिम्मेवारी इन्हीं 3 ऑफिसर के अंतर्गत जो है घूमता रहता है. कहते हैं रिटर्निंग अधिकारी सबसे पहले आता है. अगर प्रत्येक चुनाव क्षेत्र में संबंधित राज्य सरकार से परामर्श करके एक अधिकारी जो है रिटर्निंग अधिकारी का पदनाम दिया जाता है. एक अधिकारी को एक से अधिक चुनाव क्षेत्र का रिटर्निंग अधिकारी भी नियुक्त किया जा सकता है. सभी जो है नामांकन पत्र रिटर्न अधिकारी को सौंपे जाते हैं और वह पत्रों को जांच भी करता है, ठीक पाए जाने पर उन्हें स्वीकार भी करता है और चुनाव आयोग को निर्देश अनुसार वह चुनाव चिन्ह आवंटन भी करता है. वह उम्मीदवारों द्वारा नाम वापस लेने की स्वीकृति भी देता है और अंतिम सूची तैयार भी करता है. वह सभी मतदाता केंद्र का निरीक्षण भी करना उसका दायित्व होता है. उसके देख रेख में मतपत्रों की गिनती भी होती है और अंत उसके द्वारा जो है परिणाम घोषणा भी किया जाता है. यानी देखा जाए तो रिटर्निंग अधिकारी के जो है बहुत ही महत्वपूर्ण यहाँ पर जो है कार्य क्षेत्र दिया गया है. वास्तव में रिटर्निंग अफसर संबंधित चुनाव क्षेत्र में निष्पक्ष और समक्ष चुनाव संचालन का सबसे ऊपर का महत्वपूर्ण अधिकारी होता है, जिसके ऊपर बहुत बड़ा जो है दबदबा रहती है कि जो चुनाव हो वो निष्पक्ष हो और इसमें किसी प्रकार का दबाव का सामना न हो.
उसके पश्चात हमारे समक्ष आता है दूसरी अधिकारी, जिसको हम पीठासीन अधिकारी कहते हैं। ये चुनाव आयोग कराने चुनाव आयोग के दूसरा जो व्यक्ति होता है पीठासीन अधिकारी होता है, जिसके ऊपर भी काफ़ी जो होता है अधिकार क्षेत्र होता है। प्रत्येक क्षेत्र में बड़ी संख्या में मतदान केंद्र होते हैं और प्रत्येक मतदान केंद्र लगभग 1000 मतदाताओं के लिए ही होते हैं। ऐसा प्रत्येक मतदान केंद्र किसी एक अधिकारी के अंतर्गत ही होता है, जिसे पीठासीन अधिकारी कहा जाता है। वो अपने मतदान केंद्र की सारी चुनावी प्रक्रिया को देख रेख करता है और ये सुनिश्चित करता है कि प्रत्येक मतदाता जो है स्वतंत्र मतदान अवसर मिले। यानी मतदान उपरांत वह जो है मत पेटियों को सील भी करता है और ट्रेन अफसर तक पहुंचाने का कार्य भी पीठासीन अधिकारी का ही होता है। यानी सारी गतिविधियां जो है पीठासीन अधिकारी के अंतर्गत ही घूम रहा होता है। उसके पश्चात अंतिम व्यक्ति जो इसमें होता है, जिसका अपना एक महत्वपूर्ण योगदान होता है, वो चुनाव अधिकारी होता है। प्रत्येक पीठासीन अधिकारी के 3 अथवा 4 चुनाव अधिकारी सहायता करते हैं, यानी इनके सहायता के लिए चुनाव अधिकारी की नियुक्ति की जाती है। वे मतदान का नाम मतदान सूची में देखते हैं और मतदाता की उंगली पर जो है न मिटने वाली स्याही लगाते हैं, उसे मत पत्र देते हैं और सुनिश्चित करते हैं कि प्रत्येक मतदाता जो है गुप्त मतदान करें। यानी सारे जो होते हैं 3 अधिकारी और 4 अधिकारी जो होते हैं उन पर ये होता है कि सारे जो है मतदान सही से हो, इसका नाम उम सूची में देखना इनका दायित्व होता है। न मिटने वाली स्याही जो होती है, एक स्याही आसानी से नहीं मिटाई जा सकती है। ये मतदाता के दाएँ हाथ की जो है पहली उंगली पर लगाई जाती है, ताकि कोई मतदाता दोबारा आकर दूसरी बार मतदान न कर सके, और ऐसा जो है 6 व्यक्तियों को रोकने के लिए किया जाता है। कहते हैं आज हमारे देश में बहुत सी चीज़ें जो होती है गलत होती है, तो इन चीज़ों के जो है न हो, इसके लिए तरह तरह की प्रावधान बनाई गई है। दो नेक्स्ट टॉपिक इज है इलेक्ट्रो प्रोसेस। व्हाट यू मीन इलेक्ट्रो प्रोसेस है द प्रोसेस द इलेक्शन इन द इंडिया आर कंडक्टेड अकॉर्डिंग टू द प्रोसीजर लेड टू डाउन बाय द लॉ। The following process is observed here. The first year notification for the election. The process of election official began when on the recommendation of election commission, the president in the case of Lok Sabha and the governor in a case of a state assembly issue a notification for the election. 7 days are given to the candidate to the fill the nominations. The 7th day in the last date after the issue of the notification excluding Sunday and stating our nomination paper done on the day, normally after the last day of the filling nomination, the candidate can be withdraw his here a nomination on the second day after the scarcity of the paper, and the election is held not earlier than the 12th day after the withdrawal. The second processing here a filling of nomination file. A person who is intend to be a contest on the election is required to fill the nomination paper in a prescribed form to indicating his name, age, postal address and is a serial number in the electoral roll. The candidate is required to a duly propose and the second date by at the least 2 voters registered in their concerned the constituency. Every candidate has to be take on oath or make a affirmations this paper they submitted to the returning officer designated by their election commission. The third step here a process a security deposit. There is the most important here. Every candidate has to make a security deposit at the time of filling of nomination. For Lok Sabha, every candidate has to make a security deposit of ₹10,000, and for the state assembly is a 5,000. But the candidate belong to the scheduled caste and scheduled tribes are required deposit of 5,000 for their contesting to Lok Sabha election and 2,500 for the contesting of Vidhan Sabha election. The security deposit is a forfeit if the candidate failed to be get at the least 1/6 of the total valid votes polled. The fourth processing here are solidity and withdrawal. That is the most important here. All the nomination is a paper received by the returning officer acknowledging on the day fixed by the election commission. This is done to ensure that all paper are filled according to their procedure, then done and accompanied by the required security deposit. The returning officer is empowered to reject a nomination paper of any of the following ground. There is the most important. If the candidate is less than 25 year age and if he she not made a security deposit,
एंड इफ ही शी इज होल्डिंग एनी ऑफिस ऑफ प्रॉफिट एंड ही शी इज नॉट लिस्टेड एज अ वोटर एनी वेयर इन द कंट्री. द सेकेंड डे आफ्टर द स्क्रूटनी ऑफ द नॉमिनेशन पेपर इज द लास्ट डेट फॉर द विथड्रॉ ऑफ द कैंडिडेट इन केस दैट हैपन टू बी अ हॉलीडे और संडे देर immediately after that is a fix at the last day for a withdrawal. The next year is a fifth point is a process election campaigns. The election campaigns in their process which is the candidate try to the persuade their voter to vote for him and other than to the other. During this period the candidate try to travel through their constituency influence as many voter as a possible to the vote in their favor. In the recent time, the Election Commission has granted all the recognized national and regional parties free access for the state available election media and the All India Radio and there is a Doordarshan to do their campaigns. There is a total free time to fix the Election Commission which is allowed to the all the political party. The campaign is stopped for 48 hours before the day of the polling. A number of campaigns techniques are involved in the election process. Some of these are here. The first year is the holding of public meeting and second year distribution of handbills highlighting the main issue of the elections manifesto. Election manifesto is a document issued by the political party and it is a declaration of policy and the program of the party concerned about this. You will be read by the lesson 19. There next lesson here. And third point here, the door-to-door appeal by the influential people in the party and the next broadcasting and telecasting of speech by the various political leader. The sixth process here is the most important process, the model code of conduct. The model code of conduct here is the most important. During the campaign is a period the political party and contesting candidate are expected to the awarded by their a model code of conduct involved by the Election Commission of India on the basis of the consensus of among to the political party. It's come into force the moment and schedule an election to the announced by the Election Commission. The code of conduct is following the first code here. A political party and contesting candidate should not use a religion place for elections campaign and such a speech should not be delivered in a way to the create a hatred among to the different community belonging to different religion, caste and language. And next year officially machineries should not be used for the election work. And next year no new grant can be scanned, no new schedule teams are projected can be started once an election date are announced. And the next year one cannot be misused mass media for the petition is coverage. The seventh process here is creations of expansion. Through the election commission is a provide free access for the unlimited time to all the recognized or national and state party for their conventions. This does not be mean that is a political party do the not be spend anything on their election campaigns and their political party and candidate is a contesting elections spend large sum amount on their election campaigns. And however there is election commissions has a power to the scrutinize the election expense the incurred by a candidate. There is a ceilings on the expansion to be incurred in the parliamentaries as well as the state assembly election. Every candidate is required to the fill on amount of the election expense within the 45 day of declaration of result. In case of default or if the candidate has incurred expense more than to the prescribed limit, the election commission can appropriate of action and the candidate elected may be disqualified and his election may be a countermanded. The next process here is 8 here of polling, counting and declaration of result. There is a next processing. In order to conduct a polling, large number of polling booth are set up to the each constituency. Each booth is a place under to the charge of presiding officer with the polling officer to be helped this process. A voters is a cast is here is a vote secretly in a incursor and so that is a note person come to now of the choose he she is mad if you now to the secret wallet.
After the pulling is over, wallet, box and sheet in the presence of agent of cabinet. An agent ensures that no voter is denied right to the vote, provided the vote turn up to come within the prescribed time limit. The next processing here, electronic voting machines, EVM. There is the most important. The election commission has started using to the temper proof of electronic voting machinery to ensure a free and fair election. Each machine has to name the symbol of candidate in the constituency. What electronic voting machines here, EVMs, can be accommodate a maximum 16 candidate. But if the number exceeds of 16, then more than one EVM may be used. If the number of candidates is very large, the wallet paper may be used. The voter has to press the appreciate button to the vote for the candidate of his or her choose. As soon as the button is pressed, the machine is automatically switched off. Then the come the return of the next voter, the machine is easily to the operate, and with that, this is a use of the wallet paper and wallet box is there done away with. When the machine used to the counting of the vote become a more convenient and a fast. The EVM were used in all the 7 Lok Sabha constituency in the Delhi in 1999, and the later is all the state assembly constituency in the 2004 generally election. EBS is very used over to the country for the Lok Sabha election. Here show the electronic voting machine. The sealed ballot box or EVM are shifting in a tight secret to be a counting center. A counting takes place under to the supervision of the returning officer and his the presence of candidate and their agent. If there is any doubt about the validity of the otherwise of a vote, decision of returning officer is a final. As soon as a counting over to the candidate is carrying to the maximum number of vote is declared elected or returning by the is a returning officer. The next poll. If at the time of polling are both captured by some anti-social element, then election commission may be ordered holding of the re-poll in either to the entire constituency or particle is both. The next stage is a countermeasuring of election. If a dual nominated candidate belonging to the recognized party die at any time after the last date of nomination and before the commencement of polling, the election commission ordered to the countermeasures to election. This is not just a postponement of polling. The entire election process beginning from to the nomination in the initiated afresh in the constituency. अब हमारे लिए जानना अत्यंत रोचक होगा कि चुनाव प्रक्रिया भारत में कैसे होती है। देखिए, चुनाव प्रक्रिया के बारे में जानना काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा कि भारत में चुनाव की क्या पद्धति अपनाई जाती है। कहते हैं भारत में चुनाव कानून और निर्धारित विधि से होते हैं, जिसके लिए कुछ प्रक्रिया अपनाई जाती है। पहली प्रक्रिया तो यही होता है हमारे समक्ष कि चुनाव की अधिसूची जारी करना। देखिए, सरकारी तौर पर चुनाव की प्रक्रिया तब आरम्भ होती है जब चुनाव आयोग की सिफारिश पर लोकसभा के मामलों में राष्ट्रपति और विधानसभा के मामलों में राज्यपाल चुनाव की जो है अधिसूची जारी करता है। उम्मीदवारों के नामांकन पत्र जमा करने के लिए 7 दिन दिए जाते हैं और अधिसूचना जारी होने के बाद रविवार को छोड़कर 7वां दिन अंतिम दिन होता है। नामांकन पत्रों के जो है जाँच साधारणतः नामांकन भरने के अंतिम तिथि के बाद ही होती है। उम्मीदवार पत्रों के जांच के बारे में दूसरे दिन अपना नाम वापस ले सकता है। चुनाव नामांकन वापस लेने के बाद के 20 दिन से पहले नहीं होता है, तो ये भी एक प्रावधान किया गया है। अगर हम अगली पॉइंट की बात करें तो नामांकन भरने की विषय होती है। देखिए, दूसरी बात यही आता है कि हम नामांकन कैसे भरें। कहते हैं चुनाव लड़ने के इच्छुक व्यक्ति को एक निर्धारित जो है प्रण पत्र भरना होता है, जिसमें उसे अपना नाम, आयु, डाक का पता और मतदाता सूची में अपना क्रमांक लिखना होता है। प्रत्याशी के नामांकन पत्र को प्रस्तावित तथा समर्थित किन्हीं 2 मतदाताओं जो कि उसी चुनाव में पंजीकृत हों द्वारा किया जाना आवश्यक भी होता है। प्रत्येक प्रत्याशी को शपथ भी लेना होती है और इसके पश्चात नामांकन पत्र को जो है रिटर्न अधिकारी के पास जमा भी कराना होता है। तो ये नामांकन पत्र भरना, इसमें बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट बात आ जाता है। उसके पश्चात हमारे समक्ष जो आता है 3रा पॉइंट, इसमें सुरक्षा राशि की बात की जा रही है। देखिए, जमानत राशि भी जमा करना अत्यंत महत्वपूर्ण है। आपने कभी कभी सुना होगा टीवी पे कि जमानत राशि भी जब्त हो गई,
तो इसका क्या अर्थ हुआ? ठीक है, ये क्वेश्चन कई बार आता है, जमानत जब्त होने का क्या मतलब होता है? जमानत जब्त का मतलब ये होता है कि जो राशि आपने सिक्योरिटी के रूप में दिया था वो आपको प्राप्त दोबारा नहीं होगा, क्योंकि आपको इलेक्शन में बहुत ही कम वोट प्राप्त हुआ है। तो इसका भी जानना जरूरी, कितना वोट मिलना जरूरी होता है। कहते प्रत्येक उम्मीदवार के नामांकन पत्र भरते समय एक सुरक्षा राशि भी जमा करवानी होती है। लोकसभा के लिए प्रत्येक उम्मीदवार को 10,000 रुपये तथा विधानसभा के लिए 5,000 रुपये की सुरक्षा राशि जमा करानी होती है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि लोकसभा के लिए कितने 10,000 और जो विधानसभा के लिए 5,000 चुनाव की जो राशि निश्चित की गई है। परंतु अगर अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के उम्मीदवारों को लोकसभा के लिए सिर्फ 5,000 रुपया और विधानसभा चुनाव लड़ने के लिए सिर्फ 2,500 रुपया ही सुरक्षा राशि जमा करानी होती है। यदि उम्मीदवार को कुल डाले गए वैध मतों की 1/6 भाग नहीं मिलता है तो सुरक्षा राशि जब्त हो जाती है। देखिए 1/6 होना जरूरी होता है। अगर आपको 1/6 मिल गया है तो आपके जो पैसा आपने भरा है वो आपको रिटर्न हो जाएगा। अगर 1/6 के नहीं मिलता है आपको तो आपके पैसे जो होंगे रिटर्न नहीं होंगे। यहाँ पर चौथी बात जो इसी बात को दर्शाता है कि चुनाव की जांच और नाम वापस लेने की क्या पद्धति होती है। कहते रिटर्न अधिकारी द्वारा प्राप्त सभी नामांकन पत्रों के चुनाव आयोग द्वारा निर्धारित किए जाने की जांच की जाती है कि भाई कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, उम्मीदवार सही भी है कि नहीं। यानी सारे जो होता है रिटर्न अधिकारी यहां पर जांच पड़ताल करता है। ऐसा ये सुनिश्चित करने के लिए किया जाता है कि सभी पत्र निर्धारित विधि अनुसार भरे गए हों। अर्थात नहीं, इसके साथ जो आवश्यक जो है सुरक्षा जमानत राशि भी जमा करवा दी गई होती है। रिटर्न अधिकारी निम्नलिखित में से किसी एक आधार पर नामांकन पत्र रद्द कर सकता है। देखिए अगर आपने नामांकन पत्र भरा है तो किसी कारणवश जो होता है वो कुछ इस तरह से कारण बनते हैं जो कि रद्द हो जाता है नामांकन पत्र। पहला तो यही होगा कि यदि उम्मीदवार की आयु जो है 25 वर्ष से कम हो, यानी देखा जाए तो उम्मीदवार की आयु 25 वर्ष से कम होता है तो नामांकन पत्र जो है रद्द हो जाती है। यदि उसने सुरक्षा राशि जमा नहीं करवाई है तब भी जो है नामांकन पत्र रद्द हो जाती है। यदि उसके पास कोई लाभ का पद है, देखिए कोई अगर आप सरकारी पद पे हो तो आप जो है इलेक्शन लड़ने के लिए अप्लीकेबल नहीं रह जाती हो, आपको जो है सरकारी नौकरी से त्याग पत्र देना अत्यंत जरूरी हो जाएगा। यदि उसका नाम देश में कहीं भी मतदाता के रूप में पंजीकृत नहीं है, यानी आप भारत के नागरिक नहीं हो, तो आपको जो है चुनाव लड़ने का अधिकार नहीं दिया जा सकता। पत्रों की जांच पड़ताल के बाद के दूसरे दिन नाम वापस लेने की अंतिम दिन मानी जाती है। यदि उस दिन रविवार अथवा अवकाश हो तो उसे अगले दिन का नाम वापस लेने के लिए निश्चित कर दी जाती है। तो ये बहुत काफ़ी ज़रूरी होता है। अगर मान लीजिए आपको पार्टिसिपेट नहीं करना है इलेक्शन में तो ये अंतिम दिन होता है दूसरा दिन जहाँ पर आप अपना नाम जो है वापस ले सकते हो। अगर आप वापस नाम नहीं लोगे तो आपको इलेक्शन लड़ना ही पड़ेगा। उसके पश्चात जो है अगला पॉइंट है चुनाव प्रचार अभियान। देखिए चुनाव प्रचार अभियान तभी से स्टार्ट होता है जब आप नामांकन पत्र भर देते हो। चुनाव प्रचार वह प्रक्रिया है जिसके माध्यम से कोई उम्मीदवार मतदाताओं के किसी अन्य के स्थान पर स्वयं उसे ही मत देने के लिए प्रेरित करता है। इस अवधि में उम्मीदवार अपने क्षेत्र में यथासंभव अधिक से अधिक मतदाताओं को अपने पक्ष में मतदान करने हेतु प्रभावित करने के लिए यात्रा करते हैं। ये तो आपने जर्नली देखा ही होगा, उनके जो प्रचार चलता रहता है। पिछले कुछ समय से चुनाव आयोग ने सभी मान्यताएं प्राप्त राष्ट्रीय एवं क्षेत्रीय दलों को सरकारी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और ऑल इंडिया रेडियो पर अपना प्रचार निःशुल्क कराने की सुविधा भी प्रदान की गई है। सभी राजनीतिक दलों के जो है निःशुल्क दिए जाने वाला समय चुनाव आयोग द्वारा आवंटित भी किया जाता है। चुनाव प्रचार मतदान के दिन से जो है 48 घंटे पहले रुक जाती है, यानी 48 घंटे पहले ही जब चुनाव होने वाला होता है तो प्रचार को रोक देने की प्रावधान किया गया है। चुनावी प्रक्रिया में प्रचार के अनेक तकनीकों का प्रयोग किया जा रहा है। आज के समय में सबसे पहले जनसभाएं का किया जाता है, यानी बड़े बड़े आपने देखा ही होगा कि वहाँ मंत्री लोग आते हैं और अपनी भाषण जो है देते हैं और आपको लुभाने की कोशिश करते हैं। अपने चुनाव जो है घोषणा पत्र के मुख्य मुद्दे को उजागर करने वाले पर्चे भी बांटते हैं। चुनाव घोषणा पत्र आपने देखा ही होगा कि चुनाव घोषणा पत्र यानी मैनिफेस्ट जो होती है वो लोग के द्वारा दी जाती है कि आपको जो है 2,000 लीटर पानी फ्री मिल जाएगा, बिजली फ्री मिलेगा, आपको रोड की जो है अच्छी व्यवस्था की जाएगी, सभी सरकारी स्कूल में बच्चों को जो होगा इंग्लिश मीडियम की पढ़ाई होगी, सभी बच्चे जो होंगे अच्छे बन जाएंगे, क्लर्क बन जाएंगे। तो ऐसे से आपके बहुत से जो है लुहावने वादे आपसे की जाती है। आपको इवन की लैपटॉप भी दी जाएगी, आपको साइकिल भी दी जाएगी, आपको मतलब कहते रहे जितना कुछ हो सकता है वो सब कुछ आपको दिया जाएगा, सिर्फ आप एक बार उनको कुर्सी पे बैठा दीजिए। इस तरह के जो है चुनाव घोषणा पत्र में लिखी हुई हर बात होती है। आपके क्षेत्र के जो होंगे सारे गड्ढे भर दिए जाएंगे, आपके रोड जो होंगे टनाटन मिलेंगे जहाँ पर एक भी पत्थर आपको नज़र नहीं आएगा। लेकिन कहते हैं ये तो
तब होता है जब वो जीतते हैं तभी करते हैं, अगर नहीं जीतते हैं तो सब के सब धरा के धरा ही रह जाता है। कहते हैं सभी पार्टी इसी प्रकार के जो है लुभावने वादे करते हैं, जिसमें जो होता है जनता को जो है एक तरह से देखा जाए तो दाना देने के ही बराबर ही होता है। तो ये होता है जिसके विषय में हम आगे जो है जो अगले चैप्टर में भी करेंगे, जो हाँ जानेंगे कि इनकी क्या क्या घोषणा पत्र में सम्मिलित होता है। तो घोषणा पत्र में सम्मिलित तो ये सारी बातें ही होती है जो मैंने अभी बताया है, ठीक है। बताने का तरीका जैसे भी हो, कहते आजकल इसी तरह से दी जाती है ना, कोई भी व्यक्ति जो होता है ना दुखी ही हो जाता है। आप अगर देखोगे कोई भी क्षेत्र में इनकी जो वादे होते हैं वो कभी भी पूरे नहीं होते हैं, अब पूरा पूरा होते होते वो 5 साल लगा देते हैं, जब इलेक्शन का दिन होता है तो धराधर सब काम करवाने लग जाते हैं। तो ये एक बहुत बड़ी भारत के लिए विडंबना है कि ये लोग अपने कार्य जो है सुचारू रूप से नहीं करते हैं। इवन कि आपको भी इस समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। मैंने भी बहुत सी घटनाएं देखी जो मुझे बहुत ही अफसोस होता है, दिल तो करता है कि वो सारी चीज़ें आपसे शेयर करूं, लेकिन कहते हैं करना संभव नहीं है, क्योंकि क्या कहते हैं ये बड़े बड़े लोगों से कौन जो है दो चार हाथ करेगा, ये संभव ही मेरे लिए नहीं है, ठीक है। कहते हैं दल की जो है प्रभावशाली व्यक्ति द्वारा जो है घर घर जाकर वो निवेदन भी करते हैं। आपने देखा ही होगा जब इलेक्शन के टाइम आता है तो जो ये लोग जो होते हैं आपके घर भी पहुँच जाते हैं और आपके नमक रोटी भी खाने को तैयार हो जाते हैं। ये तो जनरली आपने देखा ही होगा, इसमें दो राय तो है नहीं। विभिन्न राजनीतिक नेताओं के भाषणों को जो है प्रसारित टीवी पर भी दिखाया जाता है और टीवी पर भी इनके जो है अच्छे अच्छे भाषण को जो है लोगों तक पहुंचाया जाता है। उसके बाद जो है अत्यंत महत्वपूर्ण यहाँ पर टॉपिक रहता है वो है आचार, जो आदर्श आचार संहिता। देखिए उनके लिए भी आचार संहिता का प्रावधान किया गया है कि वो आचार संहिता में ही अपना जो है चुनाव प्रचार करें। चुनाव प्रचार की अवधि में राजनीतिक दलों तथा चुनाव लड़ने वाले उम्मीदवारों से राजनीतिक दलों की आपसी सहमति के आधार पर चुनाव आयोग द्वारा तैयार की गई आदर्श आचार संहिता का पालन करने की अपेक्षा की जाती है। चुनाव आयोग द्वारा चुनाव कार्यक्रम जो घोषित होने के साथ ही लागू हो जाती है और आचार संहिता निम्नलिखित प्रकार के होते हैं। अब देखिए कौन कौन से जो है आचार संहिता जो है चुनाव आयोग ने यहाँ निर्धारित किया है। तो पहली तो यही है कि राजनीतिक दलों और चुनाव लड़ रहे प्रत्याशी उम्मीदवारों को चुनाव प्रचार के लिए धार्मिक स्थानों का प्रयोग करना नहीं चाहिए, यानी धार्मिक चीज़ों का प्रयोग करना सही नहीं होता है। लेकिन अगर आप देखोगे इलेक्शन में तो सबसे पहला तो वो धार्मिक चीज़ों का पर ही प्रहार करते हैं, यानी उनको पता है कि अगर धर्म पे उन्होंने विजय पा लिया तो इलेक्शन भी जीत लिया। तो ये लेकिन इलेक्शन कमीशन के द्वारा बनाया गया प्रावधान है जिसमें वो धार्मिक स्थानों का प्रयोग नहीं कर सकते हैं। उसके पश्चात जो है चुनाव प्रचार हेतु दिए गए भाषण विभिन्न धर्म और जाति भाषाएं इत्यादि संबंधित रखने वाले विभिन्न समुदाय के बीच घृणा पैदा करने वाले नहीं होना चाहिए। देखिए आचार संहिता में बहुत अच्छी बात बताई गई है कि घृणा पैदा करने वाला कोई भी समुदाय के लिए विचारधारा नहीं होना चाहिए, लेकिन इसके विपरीत होता है। आपने देखा होगा कि जितने भी पार्टी होते हैं धर्म के ऊपर ही भाषण देते हैं, जाति के ऊपर ही भाषण देते हैं या भाषा के आधार पर ही भाषण देते हैं, ठीक है। लेकिन फिर भी कहते हैं कि इनको तो कहते हैं पर्चा जो है इलेक्शन कमीशन की तरफ से मिलता है लेकिन इसका कोई भी प्रतिक्रिया देखने को नहीं मिलता है। चुनाव के लिए सरकारी मशीनरी का प्रयोग नहीं किया जाना चाहिए, यह भी बात बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि चुनाव के लिए सरकारी मशीनरी का उपयोग नहीं करना चाहिए, यानी सरकारी कोई भी चीज़ हो उसको इस्तेमाल करना इसमें वर्जित किया गया है। लेकिन कहते हैं ये सारी बातें जो है जो कहते हैं अधूरा सा महसूस होता है, क्योंकि इलेक्शन में जितने भी हो सकते हैं होते हैं सब सरकारी मशीनरी का ही उपयोग कर रहे होते हैं और इसमें कोई भी उनका रोक टोक नहीं रहता है। लेकिन फिर भी जो है यहाँ पर इलेक्शन कमीशन ने इस पर आचार संहिता के रूप में जो है सरकारी मशीनरी का उपयोग के लिए जो है निषेध कर रखा है। चुनाव की तिथि घोषणा होने के बाद कोई भी नई योजनाएं घोषित नहीं की जा सकती है और कोई नई परियोजना शुरू भी नहीं किया जा सकता है। ये भी बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है कि जैसे चुनाव की घोषणा होती है आप कोई भी रोड या सड़क नहीं बनवा सकते, कोई भी कार्य जो है आप नहीं कर सकते हो, क्योंकि ये चुनाव के अंतर्गत गलत होगी क्योंकि आप उस समय लुभा रहे होगे व्यक्तियों को। तो इसलिए चुनाव आयोग ने ये घोषणा किया है कि कोई भी परियोजना शुरू नहीं किया जा सकता या कोई भी योजना की घोषणा नहीं किया जा सकता इलेक्शन के दौरान। कोई भी जनसंचार के साधनों का जो है पक्षपात पूर्ण ढंग से जो है दुरुपयोग नहीं कर सकता है, यानी जनसंचार का उपयोग करना यहाँ पर दुरुपयोग नहीं किया जा सकता है। लेकिन आपने देखा ही होगा इवन इलेक्शन के टाइम कोई भी साइड आप खोलोगे वहाँ पर इलेक्शन की जो है प्रचार जरूर मिलती है। तो कहते हैं कुछ बातें जो होती हैं अधूरी होती है और कुछ बातें जो होती है सिर्फ किताबी बातें ही रह जाती है, वास्तविक चीज़ों में ये सब चीज़ देखने को नहीं मिलता है। उसके पश्चात हमारा आता है जो अगली पॉइंट है खर्च की जांच पड़ताल। देखिए इसमें चुनाव आयोग ने यह भी प्रावधान किया है कि आपको कितना खर्च करने की जरूरत पड़ता है चुनाव में। इधर भी चुनाव आयोग सभी मान्यता प्राप्त राष्ट्रीय प्रांतीय दलों को अपने प्रचार के लिए जो है सीमित समय
और निःशुल्क जो है सुविधाएं प्रदान करती है। परंतु इसका यह अर्थ नहीं है कि राजनीतिक दल अपने प्रचार पर कुछ खर्च नहीं करते हैं। राजनीतिक दल और उम्मीदवार अपने प्रचार अभियान पर बहुत पैसा खर्च करते हैं और खर्च करी गई राशि जांच करने का अधिकार चुनाव आयोग का होता है। संसदीय और विधानसभाओं के चुनाव में खर्च करने की एक निश्चित सीमा होती है। प्रत्येक उम्मीदवार को चुनाव परिणाम घोषणा के बाद जो है 45 दिनों में अपनी चुनावी खर्च का लेखा जोखा जमा कराना होता है। त्रुटि पाए जाने पर अथवा किसी भी उम्मीदवार द्वारा निश्चित सीमा से अधिक खर्च किए जाने पर चुनाव आयोग उचित कार्रवाई कर सकता है और जो है विजयी उम्मीदवार का अयोग्य भी घोषित किया जा सकता है अर्थात उनके चुनाव रद्द भी किया जा सकता है। अब देखिए यहाँ पर बहुत बड़ी बात बता दी गई है, अगर समझना आप सोचोगे समझोगे तो बड़ी बहुत बड़ी बात है कि कोई व्यक्ति अगर आपने देखा होगा चुनाव में जो है पैसे जो है पानी की तरह बहाई जाती है, ये आपको भी समझ है और ये मुझे भी समझ है। आपने देखा होगा कि इवन चुनाव लड़ने के लिए लोग जो है 10 करोड़ के घर भी अपना बेच देते हैं और ये 10 करोड़ जो होते हैं रात के टाइम बांटे जाते हैं, ये आपको भी पता है। रात के टाइम जो होता है घर में उनके पेटी चली जाती है, तो ये सब आपको भी नॉलेज है। यहाँ पर चुनाव आयोग ने ये प्रावधान किया है कि अधिक से अधिक खर्चा जो है खर्च करने का जो है प्रावधान नहीं है। अगर उसमें कोई व्यक्ति अगर त्रुटि पाई गई तो उसको जो है चुनाव आयोग द्वारा जो है दंडित भी किया जा सकता है या उसका उम्मीदवारी जो है अयोग्य भी घोषित किया जा सकता है। अब देखिए कोई अगर अयोग्य घोषित हो जाता है जीतने के बाद वो भी पैसे के लिए, तो वो कौन व्यक्ति होगा जो अपना पैसा जो खर्च किया है पूरा ब्यूरो देगा? कोई भी नहीं देगा, क्योंकि जब इलेक्शन जीत चुका है तो उसको अधिक ब्यूरे देने के क्या अर्थ रह जाता है, क्योंकि उसने 5 साल में उसे 5 गुना तो कमा ही लेना है। तो ये भी सरकार की तरफ से या चुनाव आयोग की तरफ से बहुत विडंबना वाली बातें हैं कि उन्होंने विजय उम्मीदवार को अयोग्य घोषित कर देते हैं। चलिए अयोग्य घोषित तो आप कर देते हो तो कौन उम्मीदवार जो है अपना पूरा सच्चाई का डिटेल देगा? लेकिन अगर देखा जाए वास्तविकता में तो हर एक जनता जानती है कि ये लोग कितने पैसे बहाते हैं चुनाव में। कहते हैं चुनाव तो बड़े बड़े कंपनी से भी पैसे ली जाती है और जिसका फायदा जो है उनको बाद में दी जाती है। तो कहते हैं हम लोग आंख बंद करके नहीं बैठे हुए, हम भारत के नागरिक है, हमें इन सब बातों की समझ है। लेकिन फिर भी यहाँ पर चुनाव आयोग के जो खर्च की जाँच पड़ताल करना स्वाभाविक सी बात रहती है। उसके पश्चात हमारे समक्ष अगला पॉइंट है मतदान गिनती और परिणाम घोषणा करना। मतदान कराने के लिए प्रत्येक चुनाव क्षेत्र में बहुत बड़ी संख्या में मतदान केंद्र बनाए जाते हैं और प्रत्येक चुनाव केंद्र में जो है पीठासीन अधिकारी का अधिकार होता है और उसके अधीन कई चुनाव अधिकारी काम भी कर रहे होते हैं। मतदाता गुप्त रूप से एक कक्ष में मतदान करता है ताकि कोई अन्य व्यक्ति न जा पाए कि उसके किसके पक्ष में मतदान किया है। इसे गुप्त मतदान भी कहा जाता है, कई बार एग्जाम में आ जाता है गुप्त मतदान क्या होता है। तो आप देखोगे कि हम कोई भी मतदाता होता है वो गुप्त ही मतदान करता है। मतदान के उपयुक्त जो है मत पेटियों की जो है उम्मीदवारों के एजेंटों के उपस्थिति में सील भी किया जाता है और एजेंट यह सुनिश्चित करते हैं कि किसी मतदाता को जो है मतदान के अधिकार से वंचित नहीं किया गया। शर्त यह है कि मतदाता निर्धारित समय सीमा में मतदान के लिए आए तो ये काफ़ी अच्छा रहता है, तभी जो है मतदान कर सकता है। उसके पश्चात हमारा जो है बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक आया है इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन। देखिए ईवीएम के बारे में जानना अति रोचक होगा कि ईवीएम जो है कैसे आया और इसका क्या प्रावधान है और इससे हमें क्या जो है सुविधाएं मिल रही है। कहते हैं चुनाव आयोग ने स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव सुनिश्चित कराने के लिए जो है छेड़छाड़ से मुक्त इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का प्रयोग किया है। प्रत्येक मशीन में एक क्षेत्र से सभी उम्मीदवारों के नाम और चुनाव चिन्ह होते हैं और एक मशीन में अधिकतम 16 उम्मीदवार के नाम आ सकते हैं, यानी एक मशीन में केवल 16 उम्मीदवार के नाम ही आते हैं। यदि संख्या जो है 16 से अधिक हो जाए बढ़ जाए तो एक से अधिक मशीन का उपयोग किया जा सकता है। यदि उम्मीदवारों की संख्या बहुत अधिक हो तो जो है मत पत्र द्वारा प्रयोग किया जा सकता है। मतदान को अपनी पसंद के उम्मीदवार को मत देने के लिए उचित बटन दबाना होता है। जैसे ही बटन आप दबाओगे मशीन उसके बाद अपने आप बंद हो जाता है, तब दूसरे मतदान की बारी आती है। मशीन द्वारा काम करवाना आसान है और उसके प्रयोग में मत पत्रों की जो है मत पेटियों का प्रयोग नहीं किया जा सकता है। अब गिनती करना बहुत आसान और तेज होती है। कहते हैं 1999 में दिल्ली लोकसभा के कि 7 सीटों के चुनाव के लिए वोटिंग मशीन का उपयोग किया गया था और बाद में विधानसभा के चुनाव में भी इसका प्रयोग किया गया। 2004 में लोकसभा चुनाव में पूरे देश में जो है इलेक्ट्रॉनिक मशीनों का प्रयोग किया गया। सील की गई जो है मत पेटियों अथवा मशीनों को जो है समुचित सुरक्षा के बीच मतगणना केंद्र पर लगाया जाता है। जो है मतगणना जो है रिटर्निंग अधिकारी के देख रेख में तथा उम्मीदवार अथवा उसके एजेंटों की उपस्थिति में की जाती है। यदि किसी मत अथवा
अथवा उसकी वैधता पर कोई संदेह हो तो रिटर्निंग अधिकारी का निर्णय अंतिम माना जाता है। जैसे ही गिनती पूरी हो जाती है तो सबसे अधिक मत प्राप्त करने वाले उम्मीदवार को रिटर्निंग अधिकारी निर्वाचित घोषित कर दिया जाता है। अगर आपने मत भी डाला होगा तो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन जो होती है कुछ इस प्रकार की दिखती है, जो कि बहुत सुविधाजनक बना दिया गया है और ये बनाना काफ़ी आसान भी और इसे इलेक्शन कराना भी काफ़ी सरल हो गया है। उसके पश्चात है पुण्य मतदान। यदि मतदान के सभी समय किसी मतदान केंद्र पर असामाजिक तत्व कब्जा कर लेते हैं तो चुनाव आयोग पूरे क्षेत्र में अथवा कुछ मतदान केंद्र पर पुण्य मतदान करने का आदेश भी दे सकता है। उसके पश्चात चुनाव रद्द करना। यदि किसी मान्यता प्राप्त राजनीतिक दल के सही ढंग से नामांकित उम्मीदवार की नामांकन की अंतिम तिथि के बाद और मतदान शुरू होने से पूर्व मृत्यु हो जाता है तो चुनाव आयोग चुनाव रद्द करने के आदेश देता है। यह केवल चुनाव स्थगन ही नहीं होता है, अतुल जो है संबंधित क्षेत्र के लिए पूरी चुनावी प्रक्रिया नामांकन से लेकर मतदान तक नए सिरे से दोहराया जाता है। दोस्तों, ये चुनाव करवाने की प्रक्रिया और चुनाव में जो जो रूल रेगुलेशन अपनाई गई बहुत ही सुचारू और सुलझी हुई है, लेकिन फिर भी जो हमारे देश में बहुत सी गड़बड़ी होती रहती है जो आप आए दिन टीवी में देखते ही रहते हो, लेकिन फिर भी ये हमारे लिए जरूरी है कि हम जाने कि कितने इंपॉर्टेंट ये सब बातें रहती है हमारे लिए। और मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक हियर आर शॉर्ट कमिंग ऑफ इंडियन इलेक्ट्रो सिस्टम। देयर इज अ मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक हियर। देयर हैज बीन टू द यूनिवर्सल अप्रिसिएशन ऑफ द इंडियन इलेक्ट्रो सिस्टम अ पीपल हैव हेल्ड इट द मैनर इन विच द इलेक्शंस हैज बीन टू द कंडक्टेड इन इंडिया बट देयर आर द वीकनेस It has been to seen that is in spite of the effort of election commission to ensure the free and fair election. There are a content of shortcoming to our electoral system. Some notable weakness are discussed below. The first weakness here is the money power. Their money power is the most important weakness for the India. The role of the uncounted money in the election has become a serious problem. The political parties collect funds from the companies and business house and then use the money for the influence by the voter to vote in their favor. The business contribution are mostly in cash and are not to be uncounted. Many other corrupt practices are also adopted to the during to the election such as the bribing and the voter intermediation, impersonation and providing to the transport and the conveyances of the voter to and for of the polling station. The reports of the liquids being to distribute in a poor area and frequently during to the election. The next area is the muscle power. The earlier the criminals used to support to the candidate by intermediate the voter at the gunpoint to the vote according to their direction. Now they themselves have to come openly if there is a contesting the election leading of criminalization of politics. As a result, the violence during to the election has also increased. And the next year, caste and religions. There's a caste and religions. The generally the candidate are given ticket by the political party on the considerations of whether the candidate can be muster the support of numerically larger caste and community and the post of enough resource even the electorate is vote on the caste and communals and lines. Communals is a loyalties as their voter are used at the time of is a propaganda, is a campaign. And the next year, the misuse of government machinery. There is the most important. All the political party do not have an equal opportunity in a respect access to the resource. The party's power is a way to the advantage of position than to the position party. There is a spirit to the elections and that party's power accomplished of misuse of government machinery. All these features lead to the violence, both a capturing or risings as boggle votings and the forceful removal of the ballot paper. The ballot box is a burning of the vehicles, etc., which result in the loss of public faith in election. दोस्तों, यहाँ पर अत्यंत महत्वपूर्ण बात आया है जो कि मैं पहले भी बता रहा था कि हमारे देश में कहते हैं बहुत रूल रेगुलेशन जो है इलेक्शन कमीशन की तरफ से बनाई गई है जो कि बहुत ही अच्छी भी है और सही प्रावधान भी की गई है, लेकिन कहते हैं कि हर जगह जो है हर बातें नहीं चलती है। वही प्रावधान यहाँ पर दिखाया गया अगले पॉइंट के रूप में कि भारतीय चुनाव प्रक्रिया के दोष। देखिए, भारतीय इलेक्शन में जो होती है बहुत ही दोष देखने को मिलता है। भारतीय चुनाव प्रक्रिया दुनिया भर में जो है प्रशंसा हुई है जिस तरह भारत में चुनाव करवाए जाते हैं, इसकी लोगों में सराहना भी की गई है, लेकिन इस प्रक्रिया के अपनी कुछ कमियां भी हैं।
यह देखा गया कि स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव सुनिश्चित कराने के लिए चुनाव आयोग के प्रयासों के बावजूद हमारी चुनाव प्रक्रिया जो है कुछ त्रुटियां हैं और कुछ उल्लेखनीय त्रुटियां पर भी चर्चा की गई है। मैंने आपको पहले ही भी कहा था कि चुनाव आयोग द्वारा बहुत से जो है प्रावधान ऐसे बनाए हैं जिससे जो है अयोग्य घोषित भी कैंडिडेट हो सकता है, लेकिन फिर भी सारी चीज़ों का जो है गलत उपयोग किया जा रहा है। चुनाव आयोग ने जो जो प्रावधान बनाए हैं उसके विपरीत आज के समय में हो रहा है, और ये सब कहते हैं सब आँख के सामने होता है लेकिन फिर भी उस पर जो है कंट्रोल करना संभव नहीं है। पहले तो यही बात आती है कि धन बल, देखिए चुनाव आयोग ने धन जो है खर्च करने की एक लिमिटेशन दिया है, लेकिन यहाँ पर धन बल की बात की गई है। चुनाव में बेहिसाब जो है पैसे की भूमिका एक गंभीर समस्या बन गई है। कहते हैं चुनाव आयोग द्वारा एक निश्चित किया गया है कि आप इतने ही रकम जो है यूज़ कर सकते हो, लेकिन कहते हैं चुनाव जीतने के लिए धड़ल्ले से जो है ये गंभीर पैसे उड़ाते रहते हैं, लुटाते रहते हैं, यानी पैसे जितने भी वो लोग बहा रहे होते हैं सब के सब जो है इलेक्शन जीतने के बाद वो कैसे ही भी निकाल लेते हैं। कहते हैं राजनीतिक दल कंपनियां और व्यापारियों को पैसा एकत्र करते हैं यानी कंपनियों को फायदा देते हैं, तभी तो आपको पता है कि भारत में जो चीज़ बैन है वो अभी धड़ल्ले से चल रहा है। क्यों चल रहा है? क्योंकि सरकार ने उससे पैसे लिए थे, तभी जाके वो कंपनियां आज भी बैन होने के पश्चात भी जो है उस वस्तु का जो है धड़ल्ले से जो है मैन्युफैक्चर कर रही है। तो ये आप समझ सकते हो कि यहाँ पर जो है सारे जो है राजनीतिक नेता के इर्द गिर्द ही घूम रहा होता है। यहाँ पर ना कोई बैन है ना कुछ है, सब के सब जो है किताबी बातें होती है, सच्चाई में जमीनी हकीकत कुछ और होती है। तो ये क्यों होता है? क्योंकि जब इलेक्शन होते हैं तो ये लोग जो होते हैं बड़े बड़े पैसे जो होते हैं इन व्यापारियों से लेते हैं, इन कंपनियों से लेते हैं। व्यापारियों जो है योगदान अधिकतम नकद और हिसाब किताब के बाहर होता है। चुनाव के दौरान अन्य कई भ्रष्ट तरीके जैसे रिश्वत देना, बेईमानी अथवा वोटरों को डराना, धमकाना, जाली वोट डलवाना, मतदाताओं के मतदान केंद्र तक लाने वापस ले जाने के परिवहन अन्य साधन मुहैया कराया जाता है, ठीक है, और ये सारे अपनाए भी जाते हैं। चुनाव के दौरान गरीब इलाकों में शराब बांटने की तो सूचनाएँ आम बात है। आपने देखा भी होगा और जानते भी होंगे कि जैसे रात होता है रात में आपके घर में कंबल बांटने आ जाते हैं, स्वेटर बांटने आ जाते हैं, कपड़े बांटने आ जाते हैं। तो ये सारे धड़ल्ले से पैसा उपयोग करते हैं और उनको पता है कि एक बार मैं इलेक्शन जीत गया तो इसे 7 गुना तो मैं पहले पैसा जेब में रख लूँगा, और इवन ये होता भी है। और ये कोई दो राय नहीं है, कोई छुपाने वाली बात नहीं है, ये आपको भी पता है और सबको पता है, फिर भी कहते हैं ये सारी चीज़ें होती ही रहती है। उसके पश्चात है बाहुबल। देखिए दूसरा जो सबसे बड़ी फैक्टर आता है बाहुबल। पहले अपराधी बंदूक के नोक पर मतदाताओं को डरा धमका कर उनसे अपनी इच्छा अनुसार वोट डलवा कर उम्मीदवारों का सहयोग दिए जा करते थे। अब वे स्वयं चुनाव लड़ने के द्वारा जो है खुलकर सामने आ गए हैं, जैसे राजनीतिक का जो है अपराधीकरण हुआ है। परिणाम स्वरूप चुनावों के दौरान हिंसा की घटनाएँ काफ़ी वृद्धि हुई है। आपने देखा होगा कि चुनाव आयोग ने बात कहा कि कोई व्यक्ति किसी के लिए धर्म का उपयोग नहीं करेगा, न जो है गलत भाषण का उपयोग करेगा, लेकिन ये जो होते हैं जो बाहुबली होते हैं वो सब कुछ अपनाते हैं। कहते हैं इलेक्शन कमीशन के नाक के नीचे ही सब कुछ गतिविधियां हो रही होती है, लेकिन इलेक्शन कमीशन करे भी तो क्या करे, एक पर्चा पकड़ा देते हैं और वो भी अपना जो है पल्ला झाड़ लेते हैं। अब क्या करें, कहते हैं ये विडंबना हो गई है भारत की समस्याओं का। तो पहले तो कहते थे ये लोग जो है बड़े बड़े मंत्रियों के लिए प्रचार करते थे, आज जो है वो स्वयं ही इलेक्शन में कूद चुके हैं, तभी तो हमारा देश का जो है भलाई होना संभव नहीं हुआ है। आगे है अगला पॉइंट हमारा जाति और धर्म। देखिए इलेक्शन कमीशन ने बस साफ कहा था कि जाति और धर्म के लिए कोई भी जो है स्थानों का उपयोग न होगा, न जाति पे, न धर्म पे, न भाषा के आधार पर। लेकिन यहाँ पर जो इनकी कमियों में यही बात उजागर होती है कि प्राय राजनीतिक दल जो है उम्मीदवारों के इस विचार से जो है बाद टिकट देते हैं कि वह क्या संख्या की दृष्टि से बड़ी जाति और समुदाय के वोट और जो है सहयोग प्राप्त कर सकता है। देखिए कोई भी जो है आजकल पार्टी देखोगे ना तो पार्टी जो है योग्यता के ऊपर नहीं देता है उसको टिकट, वो ये देखता है कि उसको कितने वहाँ पर किस धर्म के लोग रहते हैं और वहाँ पर कैसे धर्म के लोग रह रहे हैं और कौन से धर्म के लोग रह रहे हैं, तब जाकर उनको वोटिंग का दिया जाता है टिकट। इससे क्या होता है, उनको वोट जो है जीतने की चांसेस 100% बन जाती है। तो यही बात वहाँ अपनाते भी हैं। मतदाता भी जाति और संप्रदाय के आधार पर जो है मतदान करते हैं। तो कहते हैं ना जैसे आप रहो बहोगे वैसे ही वो राजनीतिक नेता भी चलेंगे। अगर आपकी जो है गंगा इधर से बह रही तो वो भी तो इधर से बहाएंगे ना। जब आप भी जाति के नाम पे वोट देते हो, आप संप्रदाय के नाम पे वोट दोगे, तो इलेक्शन के जो बंदे होते हैं, जो पार्टी के बंदे होंगे, वो भी तो आपको जाति के रूप में ही आपको उम्मीदवार देंगे या संप्रदाय के ही उम्मीदवार देंगे।
अगर आप जो होगा एक योग्य व्यक्ति को दोगे वोट, तो वो वोट आपके लिए जो होगा न्याय उचित होगा। आप कभी भी वोट डालने जाओ तो कभी भी जाति धर्म संप्रदाय देख के कभी वोट ना देखो। आपने देखना है कि कैंडिडेट की क्या योग्यता है, क्या उसके पास सोच विचार है, समझ है, क्या आपके लिए वो खड़ा हो सकता है, तब जाके वोट डालो। आप कभी भी भाषा जाति संप्रदाय के आधार पर या डर से कभी भी वोट न डालो। ये बहुत बड़ी प्रावधान करना है आप लोगों ने। प्रचार अभियान में लोगों की जो है संप्रदाय निष्ठा का प्रयोग भी किया जाता है। आपने देखा ही होगा तो कभी कई बार तो है ये लोग देवी देवताओं को भी नहीं छोड़ते हैं, अपने धर्म को भी नहीं छोड़ते हैं, एक दूसरे को गलत उच्चारण करते हैं जो कि गलत है। ठीक है, चुनाव जो होता है इंसानों को जो है सही एक प्रतिनिधित्व की जरूरत दिलाती है, ना कि हमें धर्म के प्रति कुछ गलत भावनाएं उत्पन्न करने के लिए बताती है। उसके पश्चात हमारे समक्ष सरकारी मशीनरी का दुरुपयोग। देखिए, चुनाव आयोग ने साफ कहा था अपने जो लिस्ट में कि कोई भी सरकारी मशीनरी का उपयोग करना वैध माना जाएगा चुनाव में। लेकिन यहाँ पर देखिए वही है त्रुटियाँ जो मैं पहले भी चर्चा किया था कि सरकारी मशीनरी का ये लोग जो है खुल के दुरुपयोग करते हैं। सभी राजनीतिक दलों के पास संसाधनों तक पहुँचने का सबसे आसान अवसर नहीं होते हैं। सत्तारूढ़ दल जो है सदैव विपक्षी दलों से बेहतर स्थिति में होता है। आमतौर पर वह आरोप लगाता है कि सत्तासीन दल सरकारी मशीनरी का दुरुपयोग करने से नहीं हिचकिचाते हैं। इन सब कारणों से हिंसा, मत केंद्रों पर कब्जा करना, बेईमानी, जाली मतदान, मत पत्रों में पेटियों की बलात्कार छीन ले जाना, वाहनों को में आग लगा देना जैसी घटनाएं आपको आम देखने को मिलती है, जिसके फलस्वरूप लोगों का चुनाव पर जो है विश्वास कम होता जा रहा है। तो विश्वास तो सही में कम होगा। कहते हैं ना, हम अगर अच्छे उम्मीदवार को चुन के भेज रहे हैं तो वो अगर आग लगा देते हैं, अगर ईवीएम मशीन को तोड़कर फेंक देते हैं, तो जो है सही प्रत्याशी कैसे प्राप्त होगा। तो ये बहुत ही बड़ी जो है भारत के लिए चुनौतियां हैं इन चीज़ों का। अगला टॉपिक जो होगा इन चुनौतियों को हम कैसे सामना करें उसके विषय में होगा। चलिए देखते हैं क्या है टॉपिक आगे। अवर नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक हियर इज इलेक्टोरल रिफॉर्म। व्हाट यू मीन टू इलेक्टोरल रिफॉर्म हियर? इन ऑर्डर टू रिस्टोर द कॉन्फिडेंस ऑफ पब्लिक इन द डेमोक्रेटिक इलेक्टोरल सिस्टम द मेनी इलेक्टोरल रिफॉर्म हैज बीन टू रिकमेंडेड फ्रॉम टाइम टू टाइम by the Tarundas Committee and the Goswami Committee, which are the particularly appointed to study and report on the schemes for electoral reform in year 1974 and 1990. Respectfully, and the out of this is accommodations is a sum has been to implemented. In fact, it is under to the chairmanship of then Chief Election Commission LTN Sena that Election Commission is invited to the many more measures to the ensure the free and fair election. Some of the reform which has been to be implemented so far are flowing here. The first is the voting age has been to the lowered from 21 years to the 18 years. And this has helped to increase the number of voters and response confidence in the youth of the country. And second here, another landmark of change has been to the increasing in amount of security deposit by the cabinet to be prevent many is a nominees is a cabinet from the contesting election with their retired motives. And the photo identity card has been introduced, a indicator of the voters voting are impression. There is the most important here. With the introductions of the electronic voting machine EVM, the voting capturing is rising and the bogus voting may be not be possible. The bogus is the voting may be not possible here, and this use EVM will be in there's a long run results in the reducing the cost of the holding election and also the incidence of tampering during to the counting of votes. And if a difference is found between the number of votes polled and the number of total votes counted, the returning officers is a way to report the matter is a forth with the elections commission. An election commission on such as a report may be either or declare the poll at the particular polling station is valid and a given a date from a fresh poll or is a counter amend elections there a contingency. And there is a no doubt that India is a need to is a drastic pose reform, but still the fact remains that the Indian election has been to largely free and fair and successfully conducted. It's give to country the proud distinction of began to the large democracy in the world.
अब यहाँ पर देखा जाए, जैसे कि हमने चुनाव आयोग द्वारा दी गई निर्देशों का जो है लोगों द्वारा यानी प्रत्याशी द्वारा खंडित किया जाना यानी दोष था, अब जो है इसमें चुनाव में हमको सुधार करके चुनाव की जो है गरिमा को हम आगे बढ़ा भी सकते हैं। कहते हैं ये दोष जो उत्पन्न किया गया है, जो इसकी दोष है वो बहुत ही गलत है, जो भारत में एक बहुत बड़ी जो है डेमोक्रेसी के लिए घात का भी विषय बन उठा है। लेकिन फिर भी अगर हम देखा जाए तो चुनाव सुधार करके जो है कई मायने में इन चीज़ों को जो है बदलाव किया जा सकता है। कहते हैं लोकतंत्र चुनाव पर जो है प्रक्रिया में जनता के विश्वास को जो है पुनः स्थापित करने के लिए क्रमश 1974 और 1990 में विशेष रूप से चुनाव सुधार की योजना का अध्ययन और सिफारिश करने के लिए नियुक्ति भी की गई थी। इसमें तारकुंड समिति द्वारा अनेक जो है सुधारों की सिफारिश भी की गई थी। इन सिफारिशों में से कुछ को लागू भी किया जा चुका है। देखिए दोस्तों, बात बहुत इंपॉर्टेंट ये आता है कि चुनाव, देखिए जब तक चुनाव सुधार नहीं होगा, जब तक जनता को हम ये विश्वास नहीं दिलाएंगे कि आपके द्वारा चुना गया व्यक्ति ही वास्तविकता में सिलेक्ट हो रहा है, ना कि जो धन के लिए लालच दे के, पानी के लालच दे के, बिजली के लालच दे के ही जो बंदा आगे चुना गया है, क्योंकि जनता में विश्वास पैदा करना बहुत ज़रूरी है। अगर आज देखा जाए तो अमीर वर्ग के लोग जो होते हैं वो इलेक्शन में कभी भी पार्टिसिपेट करना पसंद नहीं करते हैं। आज देखा जाए तो गरीब लोग ही जो है लालच में आके जो है इलेक्शन में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। अगर आप देखोगे, अगर आप इसके निरीक्षण भी करोगे या अगर आप जांच पड़ताल भी करोगे तो ये आप पाओगे कि अमीर लोगों में इतना इंटरेस्ट आज के समय में नहीं रह गया इलेक्शन के लिए। जैसे अमेरिका में भी इलेक्शन के लिए जो लोगों का जो है बहुत ही जो है विचारधारा गिर चुका है, क्योंकि उनका मानना है कि दो पार्टी वहाँ पर भी होती है तो उन्हीं में से किसी एक पार्टी की जो है मेजोरिटी बन जाती है। तो भारत में भी यही बात सोचा गया है कि भाई जिस पार्टी के पास पैसे हैं, धन दौलत है, वही पार्टी जो है जीतेगी, इसलिए बड़े व्यक्ति जो है कभी पार्टिसिपेट नहीं करते हैं। जब कहते हैं और जो गरीब लोग हैं इसलिए पार्टिसिपेट करते हैं कि सरकार या तो उनको वोटिंग के रिगार्डिंग जो होता है घर आवास देते हैं या बहुत सी सुविधाएं जो होती है वोटिंग करने पर ही उनको प्राप्त होती है, इसलिए गरीब लोग जो है बढ़ चढ़ के पार्टिसिपेट करती है। लेकिन भारत ऐसे नहीं बन सकता है आगे, और नहीं ये आगे चलने के लिए जो सशक्त बन सकता है। इसके लिए अमीर हो चाहे गरीब हो चाहे कोई भी व्यक्ति हो, सबका जो है इलेक्शन में पार्टिसिपेट करना अत्यंत महत्वपूर्ण रह जाता है। और इसके लिए जो है चुनाव में सुधार करना और जो गलत चीज़ें हैं उनको हटा के निकालना, यही सबसे बड़ी प्राथमिकता होनी चाहिए। कहते हैं हम तो चाहते हैं कि ऐसा ही हो जिसमें कोई तरह का जो है भेदभाव ना हो और इलेक्शन जो है फ्री और स्वतंत्र हो और इसमें किसी तरह के जो है गलत प्रावधान जो है सम्मिलित ना हो। जैसे कि हमने पीछे भी पढ़ा था, जो बुराइयां थी, जो कुरीतियां थी, उसको समाप्त करना अत्यंत महत्वपूर्ण माना गया है। तभी जो है अमीर से लेकर गरीब व्यक्ति तक भी इसमें जो है इलेक्शन में पार्टिसिपेट करेंगे और देश के जो है सही जो है डेमोक्रेसी बनाने के लिए अग्रसर होंगे। इसीलिए कहते हैं बहुत से सिफारिश हुआ और बहुत से रूल रेगुलेशन भी इस पे लागू किया गया है। वास्तव में उस समय के मुख्य चुनाव आयुक्त टी.आर. शोषण की अध्यक्षता में चुनाव आयोग ने स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव कराने के लिए कई नए उपायों भी अपनाया गया। कहते हैं अब तक लागू किए गए कुछ सुधार निम्नलिखित थे जिसके बारे में आपको जानना चाहिए। पहला सुधार तो यही था कि मतदान की आयु जो 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई थी। इससे वोटरों की संख्या में वृद्धि हुई तथा देश में युवाओं में विश्वास प्रकट किया, क्योंकि हम कहते हैं कि भारत जो है युवाओं का देश है। कहते हैं युवा ने अपने प्रत्याशी को चुनने के लिए सदैव ही कहते हैं अपने बुद्धि का इस्तेमाल किया है। चुनावों गंभीरता से न लेने वाले कई उम्मीदवारों को चुनाव लड़ने से रोकने के लिए सुरक्षा राशि भी बढ़ा देना एक अन्य बड़ा परिवर्तन देखने को मिला है। तो कहते हैं ये बहुत ही बड़ी बात और इंपॉर्टेंट रहता है। यहाँ पर जाली मतदान और जो है बोगस मतदान के उन्मूलन के लिए फोटो पहचान पत्र भी शुरू किए गए हैं। फोटो जो है पहचान पत्र के रूप में रखना बहुत ही जरूरी है, क्योंकि आपको पता ही कि पहले के समय में बोगस वोट अधिक दिया करते थे, कोई भी किसी के नाम से वोट दे देते थे, तो इसलिए जो फोटो लगाना भी जो है सही भी मान्यता में सही भी रहा है। जाली मतदान करना जो है कहते हैं ये प्रावधान बन गई थी, जिसकी वजह से जो बाहुबली व्यक्ति होता था या पैसे वाला होता था या कहते हैं गलत रास्तों पर चलने वाला व्यक्ति होता था वो चुनाव जो होता था बहुत आसानी से जीत जाता था। इवन कि अभी के समय भी ऐसा देखने को कई क्षेत्र में आपको मिला होगा, जो कि बहुत बड़ी विडंबना है। कहते हैं अगर देखा जाए तो और भी सुधार के रूप में देखा गया कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का प्रयोग शुरू होने से मतदान केंद्र पर जो है कब्जा करने, हेराफेरी और जाली मतदान संभव नहीं हो सकेगा। आपने देखा ही होगा कई फिल्मों में
जो होता है वहाँ पर हेरा फेरी भी होती है, बॉक्सों की कब्जा भी कर लेते हैं और जाली मतदान भी करने लग जाते हैं। लेकिन वोटिंग मशीन से ये होता है कि सारी जो इन्फॉर्मेशन होती है इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से जो है संरक्षित कर ली जाती है। ठीक है, कहते हैं ईवीएम के प्रयोग से कुछ समय बाद चुनाव करवाने खर्च को कम करने तथा गिनती के समय बेईमानी घटना भी कम हो गई। तो ये बहुत बड़ी बात इंपॉर्टेंट थी कि ईवीएम मशीन का इस्तेमाल करने से जहाँ जो है समय का जो है बचत हो गई, बहुत से व्यक्ति चुनाव देने के लिए भी बहुत जल्दी फास्ट भी हो गया और कहते बेईमानी की घटनाएं भी कम होने लग गई। लेकिन फिर भी देखा जाए तो आपने टीवियों में देखा ही होगा कि हर एक पार्टी जो होता है दूसरे पार्टी पे आरोप प्रत्यारोप लगाते ही रहते हैं कि इन्होंने वोटिंग जो है ईवीएम मशीन में छेड़खानी किया है, ईवीएम मशीन को अपने फेवर में किया है। इवन कि आपने देखा भी होगा कि कुछ साल पहले जो है ईवीएम्स के टेस्ट भी करवाए गए थे, ठीक है, लेकिन इसमें जो रिजल्ट आई सारे फॉल्स आई कि जो भी पार्टी गलत इल्ज़ाम लगा रहे हैं वो सारे फर्जी हैं। कहते हैं जहाँ पर वो लोग जीत जाते हैं वहाँ कहते हैं कि सब मशीन सही था और जहाँ पर वो लोग नहीं जीतते हैं वो कहते हैं कि मशीन में कुछ गड़बड़ी थी, मशीन एक पार्टी के लिए काम कर रही थी। तो ये लोगों को सिर्फ बेवकूफ़ बनाने का इनका जो है एक फार्मूला बन गया है, उनको पता है कि ऐसे करके ही वो अपने जो है पत्ता झाड़ सकते हैं। तो ये बड़ी बात घटनाएं हैं, लेकिन फिर भी जो है इलेक्शन कमीशन की बुद्धिमता के कारण ही आज जो है बहुत कुछ सुधार में यहाँ पर देखने को मिला है। कुछ डाले गए मतों की संख्या तथा गिनने गए मतों की संख्या में अंतर मिलने पर रिटर्निंग अधिकारी सीधे चुनाव आयोग को सूचना दे सकता है। ऐसी रिपोर्ट मिलने पर चुनाव आयोग किसी विशेष जो है मतदान केंद्र पर हुए चुनाव को अवैध घोषित भी कर सकता है, ये भी प्रावधान किया गया है, और नए चुनाव तिथि की निश्चित कर सकता है अथवा उस पूरे चुनाव क्षेत्र का जो है चुनाव रद्द कर भी कर सकता है। देखिए ये बहुत अच्छा प्रावधान बनाया गया है कि लोगों को विश्वास दिलाने के लिए कि हम जो है डेमोक्रेसी कंट्री में रहते हैं, यहाँ पर जो है लोकतंत्र है और लोकतंत्र की सदैव ही विजय होती है, चाहे जो मर्जी जितने भी मर्जी लोग कर ले, कहते हैं ना आखिर में जो जीत होती है हमेशा सच्चाई की ही जीत होती है। तो यही बात चुनाव आयोग भी सिद्ध करने की यहां पर कोशिश किया है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट बात थी। तो इसी के साथ हमारा ये चैप्टर जो था खत्म हो जाता है। आगे का चैप्टर जो होगा पार्टियों के विषय में होगा, जो अत्यंत महत्वपूर्ण होगा, तो उसको देखना आप नहीं भूलिएगा, ठीक है, और ये तब देख पाओगे जब चैनल को सब्सक्राइब करोगे। दोस्तों यहां पर दो बातें मैं हमेशा रखना चाहता हूं और रखता भी हूं कि जितना हो सके इस वीडियो को जो है दूसरे बच्चे तक शेयर करना, जिससे वो एग्जाम में अच्छे से अच्छे अंक प्राप्त कर ले, अपनी समझ से जो है एग्जाम लिख सके। क्योंकि एक बार अगर इस वीडियो को आप देखोगे तो ये कई मानने में आपको फायदा पहुंचाएगा, क्योंकि जहां पर आपको आवाजों के थ्रू समझाया जाता है वही जो है अक्षर का डिस्प्ले भी होता है, जहां से आप अपने नोट डाउन भी कर सकते हो। तीसरी बात ये भी रहती है कि आपको जो है ये हिंदी इंग्लिश दोनों माध्यम में उपलब्ध है, यानी आप इंग्लिश के वर्ड से जो है हिंदी को भी समझ सकते हो। तो इतना कुछ इसलिए किया जा रहा है और इतना अधिक मेहनत इसलिए किया जा रहा है कि आप अच्छे अंक प्राप्त कर लो। तो आपका भी फर्ज है जितना हो सके इस वीडियो को दूसरे बच्चे तक पहुँचाने में अपना जो है विशेष योगदान देना है। अगर पहली बार वीडियो देख रहे थे तो इसको सब्सक्राइब करके रखना भी, सेव करना भी आपके लिए फ़ायदे में रहेगा, क्योंकि बाद में अगर आप तिरपान स्टडी सेंटर को सर्च करोगे तो वो शायद जो है गूगल कर से करो, चाहे आप यूट्यूब पे करो, तो वो त्रिपुरा लिखा हुआ आएगा, तो आपको शायद त्रिपान स्टडी सेंटर का फायदा नहीं मिल पाएगा। लेकिन अगर वही सब्सक्राइब करके रखिएगा चैनल, तो इसका जो है सारे वीडियो का नोटिफिकेशन जो होगी मिलती रहेगी समय समय पर। और प्लस अगर आपको कोई भी वीडियो देखना है तो आप इसके चैनल पर जाके इसके वीडियो के ऑप्शन में देख सकते हो, यहां पर सभी वीडियो जो है बहुत आसान तरीके से उपलब्ध रहेगा। जो भी वीडियो आपके क्लास के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा उस वीडियो को देख के जो है अपने अच्छे अंक प्राप्त करने के लिए अग्रसर भी हो सकते हो।